बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम देखने और सुनने वालों को नुमान सईद का सलाम। फोर्टाबाद शहर और गिरदोनवाह में इससे मुल्हिका सहराए चोलिस्तान में भी जो है अलल सुबह से ही बारिश हो रही है। मेरे कैमरामैन आपको दिखाएं कि मेरे पीछे जो है यहाँ पर जो है बारिश हो रही है और महकमा मौसमियात वालों का यही कहना था कि बारिश से जो है सर्दी की शिद्दत में इजाफा होगा, क्योंकि हमारे इलाके का ज़्यादातर जो इन्हसार है वो काश्तकारी के साथ मुनहसर है। काश्तकार जो है वो इंतहाई परेशान नज़र आ रहा था। उनका यही कहना था कि पानी की कमी भी चल रही है और दूसरी जानिब जो है नहरी पानी की बंदिश के बायस हमारा किसान जो है वो शदीद परेशान था और उनका ये कहना था कि हम जो है बहुत ही महंगा जो है अपने फसलों को पानी लगा रहे हैं, ट्यूबवेल का पानी लगा रहे हैं और ट्यूबवेल का पानी जो है गंदम की फसल के लिए जो है मुफीद साबित ना है। और काश्तकारों को यही कहना था कि पानी की कमी के बाद जो हमारी जो गंदम की फसल है वो मुतासर होने का खदशा भी जो है वो जाहिर किया गया था। इसके सामने को ये बताता चलूँ कि जहाँ एक जानिब जो है बारिश से सर्दी की शिद्दत में इजाफा हुआ है, वहाँ दूसरी जानिब काश्तकार जो है इंतहाई खुश नज़र आ रहे हैं, क्योंकि बारिश जो है गंदम की फसल के लिए जो है इंतहाई मुफीद साबित है, क्योंकि इससे जो है गंदम की फसल जो है वो बेहतर होगी। बारिश होने से महकमा मौसमियात वालों का यही कहना है कि बारिश होने के सर्दी की शिद्दत में भी जो है मज़ीद इजाफा होगा। मेरे कैमरा मैन को दिखाएं कि यहाँ पर ऊपर आसमान पर जो है यहाँ पर जो है मौसम फोर्टाबाद शहर और गिरदोनवाह का मौसम जो है वो इंतहाई खुशगवार हो गया है और हम जो है शदीद सर्दी में जो है यहाँ पर बारिश में इंजॉय कर रहे हैं। माहरीन का यही कहना है कि सर्दी की शिद्दत में भी जो है इजाफा होने का इम्कान भी ज़ाहिर किया गया है। महकमा मौसमियात वालों का यही कहना था कि बारिश का सिलसिला जो है ऐसे ही 1 से 2 रोज़ तक जारी रहेगा और शदीद जो है वो सर्दी पड़ेगी। सर्दी में जो है शहरी जो है अपने आप को जो है सर्दी से महफूज रखें और गर्म मलबूसात का इस्तेमाल। सर्दी में जो है बच्चों को जो है मूजी और दीगर जो बीमारी है वो लगने का खदशा भी ज़ाहिर किया गया है। फोर्टाबाद शहर, गिरदोनवाह और रोही चोलिस्तान, सहराई चोलिस्तान में इस वक्त वक्फा से बारिश हो रही है। किस किस शहर में बारिश हो रही है कमेंट सेक्शन में लाजमी बताइएगा और अपना ख्याल रखिएगा। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।